अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आईफ़ोन के कैमरे में जो ये मसला आता है कि कैमरा ऑन करो तो ये देखें ये जो है ऐसे शेक करता रहता है, हिलता रहता है। इसका क्या हल है, इसे कैसे हल किया जाएगा, ये आज मैं आपको बताऊंगा। इसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ये मैं आपको बताता हूँ। देखें, सिर्फ मोबाइल आपने खोलना है, इसके ऊपर जहाँ ये कैमरा है यहाँ पर मैग्नेट रख देना है, मकनातीस मैग्नेट रख देना है। ये देखें, आप कैमरा शेक कर रहा है, ये हिलता जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर कोई भी छोटा सा मैग्नेट रख दें। अब आप कहें कि मैग्नेट कहाँ से आएगा, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कोई भी एयर पीस लें, ठीक है, जो हर मोबाइल में तकरीबन एयर पीस कान वाला जो स्पीकर होता है उसको अगर आप तोड़ें तो उसमें से ये छोटा सा जो है मैग्नेट निकलेगा। ये वाला मैग्नेट एयर पीस से निकलेगा। जैसे आप इसके ऊपर रखेंगे, जैसे ये लगेगा, देखें ये इसका शेकिंग ख़त्म हो जाएगा। ये लगाएंगे तो शेकिंग देखें ख़त्म है, अदरवाइज़ वो शेकिंग कर रहा है। बस इसको वहाँ रख कर थोड़ी सी गम डाल दें ताकि ये उसी जगह पे फिक्स हो जाए और बस ये आपका मसला हल हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपका मसला इससे हल हो जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।